हवाई जहाज के इंजन पर मुर्गे क्यों फेंके जाते हैं? बहुत से लोगों को पता ही नहीं होगा, लेकिन ये सच है। ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे एक बहुत बड़ी बात होती है। आपने ये तो सुना ही होगा कि अगर हवाई जहाज से कोई पक्षी टकरा जाए तो हवाई जहाज क्रैश भी हो सकता है। अब कुछ लोगों के मन में ये सवाल भी उठता है कि भाई क्या प्लेन इतनी कमजोर बनती है कि एक पक्षी की वजह से क्रैश हो जाता है? दरअसल होता क्या है, पक्षी अगर प्लेन के बॉडी से टकराता है तो प्लेन को कुछ नहीं होगा, लेकिन वही पक्षी अगर प्लेन के विंग्स यानी पंखुड़ी से टकराता है तो प्लेन के विंग्स टूट भी सकते हैं। ऐसा विंग्स के स्पीड की वजह से होती है। प्लेन की टेस्टिंग के दौरान मरे हुए मुर्गे को उसके पंखे पर फेंका जाता है ताकि ये देखा जा सके कि पक्षी टकराने की वजह से कोई नुकसान तो नहीं होगा।